बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरसलान मकसूद इजी मेड फार्मेसी के प्लेटफॉर्म से मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो वीवर्स, आज हम बात करेंगे एक ऐसी तकलीफ़ के बारे में जो सर्दियों में तकरीबन हर घर में पाई जाती है। और आज जिस मौजू पर मैं बात करूंगा उसका जो उन्वान है वो है खुश्क और बलगम वाली खांसी, ड्राई कफ और वेट कफ के बारे में आज हम जानेंगे। तो वीवर्स, खांसी सिर्फ गले की बीमारी नहीं बल्कि ये हमारे जिस्म का एक अलार्म सिस्टम होता है जो बताता है कि सांस की नाली में कुछ गड़बड़ है। तो आइए समझते हैं कि ये क्यों होती है और इस बीमारी का सही इलाज क्या है। तो वीवर्स, सबसे पहले बात करेंगे कि खांसी की कफ की इकसाम कितनी है। तो वीवर्स, इसकी दो तरह की इकसाम होती हैं। एक होती है खुश्क खांसी जिसको ड्राई कफ कहते हैं, और एक होती है वेट कफ जिसको हम बलगम वाली खांसी कहते हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे कि ये ड्राई कफ जो है, खुश्क खांसी है, ये क्या है। तो वीवर्स, ऐसी खांसी जिसमें बलगम ना निकले, सिर्फ गला खुश्क और खराश वाला लगे, तो उसको हम ड्राई कफ कहते हैं, खुश्क खांसी कहते हैं। अक्सर नज़ला, धुआं या एलर्जी की वजह से ये होती है। तो अब हम बात करेंगे सेकंड, वो है वेट कफ जिसको बलगम वाली खांसी कहते हैं। तो वीवर्स, ये वो खांसी है जिसमें बलगम या कफ बनता है और ये अमूमन सर्दी लगने, गले की सोजश या सीने की चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से होती है। तो आज मैं आपको इसका होम रेमेडीज़, घरेलू इलाज बताऊंगा कि आप घर में आसानी से इसका इलाज कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको खुश्क खांसी का इलाज। तो व्यूअर्स, अगर आपको खुश्क खांसी है तो आपने आधा चम्मच शहद लेना है, हनी लेना है, जिसको आपने नीम गर्म पानी में मिलाकर, आपने आधा चम्मच शहद को लेकर उसको नीम गर्म पानी में मिक्स करके उसको आपने दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल करना है, उसको पीना है। तो इसी के साथ साथ वीवर्स, अगर आपको ड्राई कफ है तो आपने स्टीम इन्हीलेशन यानी भाप लेनी है ताकि आपका जो गला है वो नरम रहे। इसी तरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं चाय में अदरक या नींबू का रस बनाकर, उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं चाय में, जिनको खुश्क खांसी हो। और आपने हमेशा बात याद रखनी है कि अगर आपको खुश्क खांसी है तो आपने अपने मुंह पे मास्क का इस्तेमाल करना है। बाहर अगर आप सफ़र में जाते हैं तो आपने धुआं या गर्दो गुबार से एहतियात करनी है, उससे बचना है। तो वीवर्स, आज सेकंड बात करते हैं वेट कफ के ऊपर जिसको बलगम वाली खांसी कहते हैं। जो अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि मुझे बलगम बहुत ज़्यादा आती है। अब उसका हम घरेलू इलाज बताने की कोशिश करूँगा आपको। तो वीवर्स, आपको अगर बलगम वाली खांसी है तो आपने नीम गर्म पानी जो कर है, आपने नीम गर्म पानी कर लेना है, उसमें आपने नमक को मिक्स करना है। आपने नमक को मिक्स करके आपने उससे गरारे करने हैं, गड़गड़े जिसको कहते हैं, वो आपने करने हैं। नीम गर्म पानी में नमक को इस्तेमाल करके आपने गरारे करने हैं। इसी तरह वीवर्स, आपने अदरक का रस, शहद का मिक्सचर बना के उसमें, तो आपने उसको भी इस्तेमाल करना है, चाय में कर लें इसको इस्तेमाल। तो इसी तरह आपको हल्की सी वर्जिश वगैरह, एक्सरसाइज, चहलकदमी भी करनी चाहिए अगर आपको बलगम वाली खांसी है। इससे क्या होगा कि हल्की वर्जिश या चहलकदमी करेंगे तो आपकी बलगम बाहर निकलेगी। तो इसी तरह आपने नीम गर्म पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करना है ताकि जो बलगम है वो पतली हो और वो पतली होकर आपकी बाहर खारिज हो जाए। तो वीवर्स, अब बात करते हैं
कि आपने जो एहतियाती तदाबीर हैं जो आपने अपनानी हैं वो कौन सी हैं। तो वीवर्स, नंबर 1 पे आपने कोल्ड ड्रिंक्स, ये 2 बोतलें हैं, इसको आपने छोड़ देना है। उसके बाद आपने ठंडी चीज़ें जैसे आइसक्रीम है, कोल्ड ड्रिंक्स है, इससे परहेज़ करना है। इसी तरह आपने सोते वक़्त सर को थोड़ा सा ऊंचा रखना है ताकि आपकी जो खांसी है वो ना बढ़े। तो वीवर्स, अगर आपको खांसी जो है, अगर आपको खुश्क खांसी है या बलगम वाली खांसी है, अगर वो 1 से 2 हफ़्ते से ज़्यादा रहे या उसी वजह से आपको बुखार की कोई सिम्पटम्स होना शुरू हो जाएं या आपको बुखार होना शुरू हो जाता है, तो आपने हमेशा फ़ौरन अपने डॉक्टर्स की तरफ रुजू करना है। तो वीवर्स, ये जो वीडियो मैं आप तक पहुंचाता हूं, ये वीडियो हम बनाते हैं तालीमी मकसद के लिए। तो वीवर्स, हमेशा आपने जो भी अमल करना है, सबसे पहले आपने एक अच्छे डॉक्टर्स के साथ मशवरा करके फिर कोई भी मेडिसिन आपने इस्तेमाल करनी है तो फिर आपने अपने डॉक्टर से मशवरा करके फिर उसको आपने इस्तेमाल करना है। तो ये थी आज की वीडियो हमारी खुश्क खांसी और बलगम वाली खांसी के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल, इस प्लेटफॉर्म को, इजी मेड फार्मेसी को ज़रूर लाइक, कमेंट और शेयर करें और इसी तरह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली तमाम की तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इजाज़त दीजिए।